हेलो गाइस, अगर किसी को खांसी आ रही है और खांसी के साथ कफ भी आ रहा है, गला सूखा सूखा लग रहा है, तो आज एक सिरप बताता हूँ। वो सिरप लेने से 1 या 2 दिनों में खांसी से राहत मिल जाएगी। उस सिरप का नाम बताने से पहले आप वीडियो को लाइक करें। अगर आप ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। उस सिरप का नाम है मैग्ना Yes. कॉफ डीएक्स सिरप, जो आपकी खांसी या आपके कफ से 1 या 2 दिन में ठीक कर देगी। इसका यूज़ करने से पहले डॉक्टर Yes. की सलाह ज़रूर लें। थैंक यू।